वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आए हैं सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे एक नई वीडियो लेके। एक नया दिन, नई सुबह। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज हम जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं यह है एलिगेटर 250cc। लेट्स गो फॉर इट। जी तो दोस्तों, ये था एलिगेटर। तो चलते हैं इसके इंजन की तरफ। इसके इंजन साइज़ की बात की जाए तो 250cc डबल सिलेंडर EFI वाटरप्रूफ इंजन है इसका। 8 वॉल्व है, डबल ओवर केम शाफ्ट। इसका जो इंजन है वो डिज़ाइन हुआ है सोकन मोटर्स USA की तरफ से। और इसमें 6 गेयर्स हैं और एक आगे है, बाकी सारे पीछे लगेंगे। फ्रंट से बात की जाए तो फ्रंट पे मडगार्ड यूज़ हुआ है, प्लास्टिक का मडगार्ड यूज़ हुआ है, बहुत अच्छी क्वालिटी का है, वैसे बहुत अच्छा लग रहा है। और ऊपर हेडलाइट की तरफ चलते हैं तो DRL लैंप्स दिए हुए हैं, साथ हेडलाइट है। और इंडिकेटर्स जो हैं वो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। इसमें छोटे छोटे LED बल्ब्स यूज़ हुए हैं। नीचे फ्रंट पे ड्यूल डिस्क ब्रेक दी हुई है, अलॉय रिम्स हैं दिए हुए। टायर के साइज़ की बात की जाए तो 110/60/17 का टायर यूज़ हुआ है, ट्यूबलेस टायर हैं ये। और फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए तो इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक शॉक्स यूज़ हुए हैं, सेम वही जो मैंने आपको पहले बताया थे, जिस तरह इनकी सस्पेंशन सिस्टम बहुत अच्छे हैं। जी तो दोस्तों, मीटर क्लस्टर की बात कर ली जाए तो डिजिटल मीटर यूज़ हुआ है, साथ में गियर इंडिकेशन भी है, फुल साइंस के साथ नीचे हर चीज़ बयान है। और दूसरी तरफ ट्रिप है, ट्रिप भी और किलोमीटर सारी चीज़ें दी हुई हैं। नीचे 2 बटन दिए हुए हैं, आपका ट्रिप है ट्रिप भी जैसे भी आपने सेट करना हो वो सारा कुछ। और जो इसका इग्निशन स्विच है वो टैंक के ऊपर दिया हुआ है, हैंडल बार के नीचे। जी तो दोस्तों, ग्रिप्स की बात की जाए तो राइट साइड पे सबसे पहले ऊपर किल स्विच दिया हुआ है, नीचे हेडलाइट ऑन ऑफ और सेल्फ का बटन दिया हुआ है। लेफ़्ट साइड की बात की जाए तो हाई लो की ऑप्शन मौजूद है, इंडिकेटर बटन दिया हुआ है और हॉर्न की ऑप्शन मौजूद है। और साइड पे चोक भी दी हुई है इन केस स्टार्ट ना हो रही हो तो। और फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात की जाए तो 14 से 15 लीटर तक की इसमें गुंजाइश है। और सीटिंग कैपेसिटी इसकी बहुत अच्छी है, बहुत ही नरम मुलायम इसकी सीट है। बैठने का, इस पे राइड करने का अपना ही मज़ा है इसका। ओवरऑल बाइक की लुक की बात की जाए तो मुझे तो पर्सनली बाइक बहुत अच्छा लगा है। बहुत ही एग्रेसिव लुक है इसकी, इटालियन डिज़ाइन है। आप इसको क्रूज़र कह सकते हैं या स्ट्रीट फाइटर भी कह सकते हैं, ये दोनों कैटेगरी में शामिल होता है। प्लास्टिक कवर्स के साथ बड़ी अच्छी तरह से ऊपर डिज़ाइनिंग हुई हुई है। बॉडी को बड़ी अच्छी तरह से प्लास्टिक के साथ कवर किया गया है।
सिलेंसर जो है, सिलेंसर पे भी कवरिंग हुई है और उसको बड़ी अच्छे तरीके से किया गया है कि आपको सिलेंसर नज़र भी नहीं आएगा कि सिलेंसर है कहाँ पे। जी तो दोस्तों, बैक पे बात की जाए तो बैक सस्पेंशन जो यूज़ हुई है वो सिंगल शॉक्स यूज़ हुए हैं। और बैक लाइट की बात की जाए तो बैक लाइट बहुत अच्छी लग रही है और इसकी जो फिटिंग है वो एक प्लास्टिक की ब्रैकेट के साथ हुई है, जिस पे नंबर प्लेट, इंडिकेटर और रिफ्लेक्टर लगा हुआ है। ये एक प्लास्टिक की ब्रैकेट के साथ पीछे को आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें। जी तो दोस्तों, बैक टायर के साइज़ की बात की जाए तो 140/60/17 का टायर यूज़ हुआ है। ट्यूबलेस टायर है, अलॉय रिम्स हैं, सिंगल डिस्क ब्रेक है पीछे, और ब्रेक का फ्लूइड जो है ये आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे डलेगा। और बैक मड गार्ड की बात की जाए तो बैक मड गार्ड प्लास्टिक का यूज़ हुआ है, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है इसका। चलते हैं साउंड टेस्ट की तरफ, आपको इसका साउंड टेस्ट चेक करवाते हैं। दोस्तों, इस बाइक की प्राइस की बात कर ली जाए तो जी तो दोस्तों, इस बाइक में ब्लू एंड वाइट कलर भी अवेलेबल है। अगर आप लोगों में से कोई इंटरेस्टेड है, लेना चाहता है, तो सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पर ये दोनों कलर अवेलेबल हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दे दूँगा। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। इंशाल्लाह जल्द आपसे मुलाकात होगी। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।